कि जिसे जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। सबसे पहले जानिए एक नर जुगनू मादा जुगनू के प्रति आकर्षित कैसे होता है। दुनिया में जुगनू की तकरीबन 2000 से ज्यादा प्रजाति देखने को मिलती है, जिनमें से अधिकांश प्रजातियां अपने शरीर की रोशनी के माध्यम से अपने साथी को आकर्षित करती हैं। इसमें कुछ ऐसा होता है कि एक नर जुगनू मादा साथी को आकर्षित करने के लिए अपनी प्रजाति के अनुसार विशिष्ट पैटर्न की रोशनी पैदा करता है। अगर कोई मादा जुगनू को नर के चमकने की पैटर्न को पसंद आती है तो वह भी उसी तरह की रोशनी पैदा करके उसका जवाब देती है। यह एक संकेत होता है कि मादा साथी उस नर को साथी बनाने में रुचि रखती है। फिर नर और मादा जुगनू एक दूसरे के चमकने के पैटर्न को कॉपी करते रहते हैं।